ओम विघ्नेश्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगद्धिताय नागाननाय सुतियज्ञ विभूषिताय गौरीसुताय गणनाथ नमो नमस्ते तम वैष्णवी सत्यजलंत वीर्या विश्वसबीजम परमासि माया सम्मोहितं देश समस्तमे तत्व मयि प्रसन्ना भूमुक्त हेतु में काल बटुक भैरव स्तोत्र का पाठ के लिए मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ। कर कलित कपाल कुंडली दंडपाणी तर समय सर्पया विच्छेद यति जय पटुकनाथ सर्वसाधिका नाम सिद्धये ओम ह्रीं भैरवो भूतनाथ च भूतात्मा बुधभावन क्षत्रिय क्षत्पाल च क्षत्रियो विराटम शानवासी मानसांसी कर्परासी सुरांधिक रक्तपा पावना सिद्ध सिद्धिता सिद्ध सेवित कंकाल काष्ठा तरु पवित्र नेत्री गौता पिंगल लोचन सुरपाणी खटपाणी कंकाली धूमलोचन वीरी भैरवी नाथो भोगदेव नेपति धंधो धनहारी च धनवान प्रतिभावान नागहारो नागवासो विमुखे सुपालवित कपाल कपाल माली च कमनीय कलादिति लोकपटिम शांत शांत जनप्रिय भटको गढ़वांगार भूताध्यक्ष पशुपति भिक्षुक परिचालक तो दिगंबरो स्वर्ण पांडो लोचन शांत शुद्ध शंकर प्रियवान्धवष्टपुरुषिव ज्ञानी तपोष्टाधार सदाधार सर्पयुक्ष गीतिका भूधरो भूधरादिशो भूपति भूधरात्मज कंकालधारी मुंडिश्च नागयज्ञोपवीतका जीपणो मोहनस्तंभीमाण चौवृद्धा शुद्धो नीलांज बलि नाथो बालो बाल प्राग्म सर्वापत्ताणो दुर्गो दुष्यक्त कामी कला देकांत कामनी के दिशि सर्वसिद्धि पदो वैद्य प्रभु विष्णु रजस्रोतम नाम भैरस महात्मन। काल भैरव बटुक भैरव का पाठ इसलिए होता है, भूत प्रेत आदि बाधाओं से जो युक्त रहता है उसके शांति के लिए। राहु केतु से जो ग्रह मनुष्य ग्रहों से ग्रसित रहते हैं तो बटुक भैरव का पाठ कराने से आदमी जो है उनका भूत प्रेत आदि बाधा ग्रहों की शांति होती है। और काल भैरव का पाठ कराने से जो है उन घर में सुख और शांति समृद्धि आती रहती है। और वो व्यक्ति काल भैरव और बटुक भैरव का पाठ अवश्य कराने से सभी मनोकामनाएं इच्छा पूर्ण हो जाती हैं। विशेषकर यह काल भैरव और बटुक भैरव का स्तोत्र का पाठ।